सो हे गाइस, वेलकम बैक टू चैनल एंड वाचिंग द फायरफ्लाई किड। सो आई होप आप लोग व्लॉग्स एंजॉय कर रहे होंगे। सो आज हम लोग एनफील्ड 350 मतलब 350 का टॉप एंड चेक करने वाले हैं। इसमें कितना गियर है? 6 इसमें 5 ना, ठीक है। तो इसका 5th गियर कितना लॉन्ग जाता है देखते। अरे यार रुकिए, तो फर्स्ट गियर कितना जाती है देखेंगे। तो फर्स्ट गियर ये जा रही है 45, सेकेंड गियर 78 जैसा, थर्ड गियर 100 मतलब 97 आई गेस। हाँ, और ये 4th गियर मैंने लगा दिया है। एक 120 के ऊपर जा रही है 4th गियर 120, और ये 5th गियर लगा दिया मैंने। क्रॉस कर रही है। अरे बोका चूता, 4th गियर देके भगाता हूँ। और ये 5th गियर, मेरे को नहीं लग रहा है 130 के ऊपर जाएगी। ये 130 क्रॉस कर रही है अभी। जैसा कुछ, उसके बाद मतलब बहुत टाइम ले रही है, ठीक है। तो पकड़ के रखो 140, उससे ऊपर नहीं जाएगी है, ठीक है। भाई 138 to 140 उसके ऊपर नहीं जा रही है। तो ये हो गया 350 का टॉप एंड। तो चलिए अब ये वीडियो यहीं एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में गाइज़।